अस्सलामुअलैकुम। ये होंडा सिटी है, जनरल ट्यूनअप। इसकी थ्रॉटल बॉडी की कंडीशन चेक करें आप, और इसकी ये थ्रॉटल बॉडी और इसके बाद इसके एक मैनिफोल्ड, स्पार्क प्लग, हर तरीके से गाड़ी बहुत ज़्यादा गंदी थी। और कस्टमर का कहना ये है कि गाड़ी घुटी घुटी चल रही है। और जहाँ पे भी हम इसकी उंगली चेक कर रहे हैं इसको, तो कार्बन ही कार्बन निकल रही है। स्पार्क प्लग्स क्लीन हो रहे हैं इसके अल्ट्रासोनिक के अंदर। और इसके बाद इसके फ्यूल इंजेक्टर्स भी बाहर जब हमने निकाले हैं तो फुल गंदे टेस्टिंग वगैरह की हमने इसकी। और इसका कैटलिटिक भी बहुत ज़्यादा चौक था।